डियर फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इदरीस अहमद। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इंग्लिश बाय आईडी। आप सबको मालूम है कि फर्स्ट ईयर का जो कोर्स है वो मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुका है और जो इंग्लिश की बुक है वो भी ऑब्वियसली चेंज हो गई है। तो अब हमारे पास एक जो सिंगल बुक है इंग्लिश की जिसमें 14 चैप्टर्स हैं, जिसमें से जो 5 चैप्टर्स हैं वो पोइम्स के हैं। तो उसमें से हमारे पास इस वीडियो के अंदर आज है थर्ड चैप्टर, जो कि हमारी पहली पोइम है, अ बर्ड केम डाउन द वॉक। तो इस वीडियो के अंदर हम इन डिटेल इस पोइम को डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि जो पोइम है इट हैज़ बीन रिटन बाय एमिली डिकिंसन, और इनका जो मुकम्मल नेम है वो है एमिली एलिजाबेथ डिकिंसन। तो ये इनका मुकम्मल नेम है। तो सबसे पहले आइए हम पोइट के बारे में देख लेते हैं। अब मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि मेल राइटर के लिए हम पोइट का वर्ड इस्तेमाल करते हैं, फीमेल के लिए हम पोइटेस का वर्ड इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अब पोइट जो वर्ड है वो दोनों जेंडर के लिए इस्तेमाल होने लग पड़ा है। तो सबसे पहले हम पोइट के बारे में पढ़ते हैं कि पोइट की थोड़ी सी डिटेल देख लेते हैं, इनकी बायोग्राफी थोड़ी सी देख लेते हैं, शॉर्ट सी। अच्छा, एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि जो पोइट होता है किसी भी पोइम का, उसकी बायोग्राफी पढ़ने से या वो जानने से क्या फ़ायदा होता है। अगर आप पोइट की थोड़ी सी बायोग्राफी जान लेते हैं तो आपको आइडिया हो जाता है कि ये जो पोइट है ये किस तरह का पर्सन था या है, और उसकी राइटिंग्स में उसकी ज़िंदगी की जो झलक होती है वो ज़रूर नज़र आती है। तो अगर हमें उसकी लाइफ के बारे में कुछ आइडिया होगा, मालूम होगा, तो हम उसकी राइटिंग्स को बेहतर अंदाज से समझ सकेंगे। सबसे पहले हम पोइट के बारे में कुछ बेसिक चीज़ें देखते हैं। यहाँ पे अगर आप देखें तो सबसे पहले इनकी पैदाइश है 1830 में, इनकी पैदाइश है एमिली डिकिंसन की। शी वॉज बोर्न ऑन 10 दिसंबर 1830 इन मैसाचुसेट्स, यूएस, अमेरिका में। और उसके बाद शी डाइड ऑन 15 मई, 15 मई को उनकी डेथ होती है 1886 में। क्वाइट अ शॉर्ट लाइफ, 1830 से लेकर 1886 तक बस। सेम सिटी में, सेम कंट्री में इनकी डेथ होती है। लेकिन जो हमारे पास है, जिस बीमारी की वजह से इनकी डेथ होती है वो थी ब्राइट्स डिजीज़। और ब्राइट्स डिजीज़ जो है वो कौन सी डिजीज़ होती है? किडनी की जो डिजीज़ होती है उसको हम ब्राइट्स डिजीज़ कहते हैं। उसके बाद ये प्रोलिफिक अमेरिकन राइटर थी। प्रोलिफिक का बेटा मतलब होता है कि ऐसा पर्सन जो बहुत ज़्यादा लिखता हो, ठीक है। फॉर एग्जांपल एक राइटर है वो 2 ईयर्स में एक नॉवल प्रोड्यूस करता है, तो वो एक प्रोलिफिक राइटर नहीं है। लेकिन एक राइटर है वो 1 ईयर के अंदर 6 नॉवल्स बना देता है, लिख देता है, तो वो एक प्रोलिफिक राइटर है। तो ये अमेरिकन राइटर थी। लिटिल नॉन ड्यूरिंग हर लाइफ, जिंदगी के दौरान इनको ज़्यादा मकबूलियत नहीं मिली। शी वॉज नॉट फेमस ड्यूरिंग हर लाइफ, इतनी ज़्यादा फेमस नहीं थी। तो गॉट लाइमलाइट पोस्टमसली। लाइमलाइट का बेटा मतलब होता है, आपको पता है, एक ब्रांड का भी नेम है। लाइमलाइट का मतलब होता है शोहरत, ठीक है। तो इनको शोहरत कब मिली? पोस्टमसली। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है ये, अक्सर लिटरेरी आर्टिकल्स में यूज होता है। पोस्टमसली का मतलब होता है आफ्टर डेथ। तो इनको जो शोहरत मिली वो मिली आफ्टर डेथ, मौत के बाद, यानी मरने के बाद। और इनको अब रिगार्ड यानी कंसिडर किया जाता है अमेरिकन पोइट्री के इम्पॉर्टेंट फिगर्स में से एक। उसके बाद ज़्यादातर इन्होंने जो ज़िंदगी गुजारी वो इन्होंने गुजारी तन्हाई में, आइसोलेशन में। ये आप देख सकते हैं, लिव मच ऑफ अ लाइफ इन आइसोलेशन। और इतनी ये तन्हाई पसंद थी कि जो लोकल से वहाँ के मकामी लोग आसपास के, वो इनको एक्सेंट्रिक समझा करते थे, यानी पागल, ठीक है। उसके बाद शी डेवलप्ड अ पेंचेंट फॉर वाइट क्लोथिंग। ज़्यादातर ये सफ़ेद रंग के लिबास पहनी हुई दिखाई देती थी। पेंचेंट का मतलब होता है रुझान, शौक पैदा कर लेना। डिकिंसन नेवर मैरिड, इन्होंने कभी शादी नहीं की। उसके बाद ये हिचकिचाती थी गेस्ट्स वगैरह को ग्रीट करने में, यानी ज़्यादा मेहमानों से या मिलनसार नहीं थी ये। और ज़्यादातर ये अपने बेडरूम से ही बाहर नहीं निकलती थी। और फ्रेंडशिप जो थी इनकी वो भी बहुत ही रेयर कोई फ्रेंडशिप जो होती थी इनकी वो हमें देखने को मिलती है। These were some basic details about the poetess life. अब हम इनकी पोइट्री की कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं कि इनकी पोइट्री जो है वो किस तरह की होती है। तो पहली बात तो ये कि इनकी जो पोइट्री थी दैट वाज यूनिक फॉर हर एरा, यानी अपने टाइम में ही यूनिक थी। उसके बाद इनकी पोइट्री में ज़्यादातर जो लाइंस होती हैं वो शॉर्ट होती हैं, शॉर्ट लाइंस, बिल्कुल ऐसे जैसे आपने नासिर काज़मी की जो पोइट्री अगर आपने पढ़ी हो, तो नासिर काज़मी की जो शायरी है वो भी तकरीबन इसी तरह का स्टाइल रखती है,
जिसमें बहुत ही शॉर्ट शॉर्ट मिसरे जो हैं वो मौजूद हैं। फॉर एग्जांपल वक्त अच्छा भी आएगा नासिर, गम ना कर जिंदगी पड़ी है अभी, इस तरह की छोटे छोटे मिसरे। तो इनकी पोइम्स में भी जो लाइंस है वो बड़ी शॉर्ट होती हैं। ज़्यादातर इनकी जो पोइम्स हैं वो दे लैक टाइटल्स, यानी उनमें टाइटल्स की भी कमी होती है, वो टाइटल्स प्रॉपर वहाँ पर मौजूद नहीं होते। अच्छा, ये जो राइम है, आपको पता है राइम हम किसको कहते हैं? हम काफ़ी अल्फाज की मौजूदगी। तो जो राइम है वो कौन से इस्तेमाल करती हैं? स्लैंट राइम। स्लैंट राइम एक ऐसी राइम होती है जो लगता तो है कि राइम कर रही है, लेकिन असल में वो कोई एग्जैक्टली राइम नहीं कर रहे होते, ठीक है। और उसके बाद ये चीज़ आपको बहुत देखने को मिलेगी इनकी पोइट्री के अंदर, लाइंस में अनकन्वेंशनल कैपिटलाइजेशन आपको देखने को मिलेगी, यानी जहां पर जिस वर्ड ने कैपिटल नहीं होना वहां पर उन्होंने उसको कैपिटल किया होगा। और पंक्चुएशन भी आपको यहाँ पर बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी अनकन्वेंशनल, यानी गैर रिवायती, रिवायत से हटकर। उसके बाद ज़्यादातर ये जो स्टेंजा है वो कैसा यूज़ करती है? बैलेट स्टेंजा। बैलेट स्टेंजा ऐसा स्टेंजा होता है जो क्वार्टरिन की शक्ल में होता है। बेटा आपने याद रखना है, जो क्वार्टरिन होता है वो एक ऐसा स्टेंजा होता है जो 4 लाइन्स का होता है, ठीक है। 4 लाइन्स के स्टेंजा को हम क्वार्टरिन कहते हैं। उसके बाद ज़्यादातर जो इनकी पोइम्स हैं वो डील करती हैं इन थीम्स के साथ, डेथ के साथ, इमॉर्टैलिटी, एस्थेटिक्स यानी ब्यूटी, सोसाइटी, नेचर एंड स्पिरिचुअलिटी। तो ये कुछ थीम्स हैं जिन पर इनकी जो पोइट्री है वो रिवॉल्व करती है। तो हम आगे मूव करते हैं। अब हम पोइम के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स देख लेते हैं। तो अब आपने ये चीज़ याद रखनी कि एक इनकी डेथ के बाद इनकी सिस्टर को एक इनकी कलेक्शन मिली पोइम्स की, तो वो फिर उन्होंने पब्लिश करवाई। तो उसकी पब्लिश होने के बाद इनको काफ़ी शोहरत मिली। और 1891 में इनकी एक फिर जो कलेक्शन थी वो पोइम्स के टाइटल के साथ, इस टाइटल के साथ पब्लिश की गई। और ये दोबारा से आपने याद रखना है, जो बुक थी ये पोस्टमसली पब्लिश की गई, यानी आफ्टर डेथ पब्लिश की गई, इनकी मौत के बाद। और ये जो हम पोइम पढ़ रहे हैं ये भी इसी कलेक्शन में मौजूद थी। फर्स्ट टाइम ये पोइम थी, ये पोइम्स नेम की बुक 1891 में जो पब्लिश हुई, उस बुक में जो पोइम थी पहली बार छपी। पोइम के स्ट्रक्चर के बारे में अगर हम बात करें तो पोइम जो है वो 5 स्टेंजर्स में डिवाइडेड है। हर स्टेंजे में 4 लाइन्स हैं, और आपको वो भी मैंने बताया कि ऐसा स्टेंजा जो 4 लाइन्स का होता है उसको हम नाम देते हैं क्वार्टरेंस का, ठीक है। सो इस पोइम के अंदर 5 क्वार्टरेंस है। राइमिंग स्कीम ABCB, लेकिन ये चेंज भी हो रही है, कोई एग्जैक्ट राइमिंग स्कीम यहाँ पर फॉलो नहीं की गई, ठीक है। उसके बाद डिक्शन। बेटा डिक्शन का मतलब होता है किस तरह की जो वर्डिंग है, जो वोकैबुलरी है, वो किस तरह की इस्तेमाल की गई है, वर्ड्स, यूज ऑफ वर्ड्स वो कैसा है। तो सिंपल डिक्शन यूज करती हैं ये, यानी बड़े सादा से अल्फाज यूज करती हैं। अनकन्वेंशनल कैपिटलाइजेशन का इस्तेमाल किया गया और पंक्चुएशन का यहाँ पर इस्तेमाल किया गया। आगे मूव करते हैं। लिटरेरी डिवाइसेस इन्होंने इस पोइम के अंदर कौन कौन से इस्तेमाल किए हैं? तो यहाँ पर ये वाली लिटरेरी डिवाइसेस इस्तेमाल की गई। सिमिली यहाँ पर इन्होंने इस्तेमाल की है, यूफेमिज्म इन्होंने इस्तेमाल की है, हम आगे चलकर देखते हैं क्या होती हैं। इनकैम्पमेंट यहाँ पर इन्होंने इस्तेमाल की है, और सिज़ियोरा यहाँ पर इन्होंने इस्तेमाल की है। तो ये 4 डिवाइसेस जो हैं इन्होंने अपनी पोइम के अंदर इस्तेमाल की हुई हैं। अब डियर स्टूडेंट्स, जो थीम्स हैं वो हम पोइम को डिस्कस करने के बाद हम पढ़ेंगे, ताकि आप पहले पोइम को अंडरस्टैंड कर लें। तो सबसे पहले हम इसकी ब्रीफ समरी पढ़ लेते हैं पोइम की, ताकि आपको आइडिया हो जाए व्हाट दिस पोइम इज अबाउट। अब उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपने 9th क्लास के अंदर कुछ पोइम्स पढ़ी थी जो कि नेचर बेस्ड थी। जैसे अगर आप इस पोइम के टाइटल को अगर आप देखें तो द टाइटल इज द अ बर्ड केम डाउन द वॉक, ठीक है। तो टाइटल को पढ़ के ऐसे लग रहा है कि कोई नेचर बेस्ड पोइम है, ठीक है। तो यानी एक परिंदा है, वो कोई ऐसे लग रहा है कि वॉक करने आया, ठीक है। तो ये एक बड़ी नेचर बेस्ड जो टॉपिक है वो लग रहा है, और इस टॉपिक से जो पोइम है ये रेलिवेंट टू नेचर लग रही है। ऑब्वियसली ये रेलिवेंट टू नेचर है, लेकिन यहाँ पर डिफरेंस ये है कि ये जैसे आपने 9th में पोइम पढ़ी थी डैफोडिल्स, वहाँ पर फ्लावर्स की खूबसूरती बताई गई थी। इसी तरह आपने स्टॉपिंग बाय वुड्स ऑन अ स्नो इवनिंग आपने पढ़ी, वहाँ पर जंगल की खूबसूरती बताई गई। लेकिन ये उनकी तरह नहीं है, क्योंकि वहाँ पर सिर्फ नेचर का जो ब्यूटीफुल एस्पेक्ट होता है, खूबसूरत पहलू, वो डिस्कस किया गया। लेकिन ये पोइम किसके साथ मैच करती है? 10th क्लास में आपने एक पोइम पढ़ी थी पीस, जिसमें विंड को डिस्क्राइब किया गया था। तो विंड की ब्यूटी तो बताई गई थी, लेकिन वहां पर उसका नेगेटिव एस्पेक्ट भी बताया गया था कि अगर विंड बहुत ज्यादा शदीद हो, यानी तूफान की शक्ल इख्तियार कर जाए, तो उसके फिर मनफी असरात होते हैं, ठीक है। तो वो तबाहकुन हो सकती है। तो यहाँ पर भी
नेचर के दोनों जो पहलू हैं उनका जिक्र किया जा रहा है। ये बताया जा रहा है कि इफ नेचर इज ब्यूटीफुल तो वो ब्रूटल भी है, जालिम भी है। इसकी एग्जांपल आप कहाँ से देख सकते हैं? आपने अगर कभी नेशनल जियोग्राफिक जो चैनल है वो आपने देखा हो, ठीक है, तो वहाँ पर अक्सर आपने देखा होगा कि जो हंटिंग सीन्स होते हैं, अब एक जंगल के अंदर एनिमल्स मौजूद हैं, वो बहुत खूबसूरत लग रहे हैं, तो सारी बात है इट्स नेचर्स ब्यूटी। लेकिन अगर एक जानवर दूसरे जानवर का शिकार कर रहा है और दूसरे जानवर को मार देता है, फिर वो उसको खाता है, ठीक है, उसका गोश्त खाता है, ठीक है, उसको उसको चीर फाड़ कर देता है, तो ऑब्वियसली ये नेचर की खूबसूरती नहीं है, इट्स नेचर्स ब्रुटैलिटी। तो ये कुदरत का जो होगा वो सफाकपन होगा, ठीक है। तो यहाँ पर नेचर के दोनों पहलुओं का जिक्र किया गया, इफ नेचर इज ब्यूटीफुल इट्स ब्रूटल एज वेल। तो सबसे पहले इसकी ब्रीफ समरी आप पढ़ लें, हम पढ़ लेते हैं। तो इसकी समरी में ये है कि जो नरेटर है, यानी जो हमारे पास पोइट है, आप नरेटर कह लें, स्पीकर कह लें, ये जो पोइम है नरेटर की ऑब्जर्वेशन के बारे में है, क्वाइट ऑब्जर्वेशन। और ऑब्जर्वेशन वो किस चीज़ की कर रहा है? ऑब्जर्वेशन वो कर रहा है एक बर्ड की, ठीक है। और बर्ड क्या करता है? गार्डन पाथ पर आता है, जिसको यहाँ पर वॉक कहा जा रहा है, ठीक है। अब आपने याद रखना है कि अगर आप इस पोइम के टाइटल को आप देखें दोबारा से, तो यहाँ पर वॉक जो है वो कैसे इस्तेमाल हो रहा है इसको ज़रा देखें। आपने हमेशा वॉक को एज वो पढ़ा होगा, आपने हमेशा इसको एज वो भी पढ़ा होगा, और इसका मतलब क्या होता है? चलना, जैसे आई एम वॉकिंग ऑन द रोड। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें तो वॉक से पहले बेटा दा इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। और आपने याद रखना है, जब भी किसी वर्ड से पहले दा, आ या एन इस्तेमाल हो जाए तो वो जो वर्ड है वो बन जाता है नाउन। तो यहाँ पर जो वॉक वर्ड है वो एज नाउन इस्तेमाल हो रहा है। तो यहाँ पर एज नाउन इसका क्या मतलब है? वो जगह जिस पर चला जाता है। तो यहाँ पर इससे मुराद कोई ट्रैक हो सकता है, कोई पार्क का ट्रैक हो सकता है, कोई गार्डन का ट्रैक हो सकता है, ठीक है। उसके बाद जो पोइम है वो नरेटर की खामोश ऑब्जर्वेशन के बारे में, एक ऐसे बर्ड की जो गार्डन पाथ पर आता है, और उसके बाद जो स्पीकर है वो उस बर्ड को देखता है। वो बर्ड क्या करता है? बर्ड ईट अ वॉर्म, जो जो परिंदा है वो एक कीड़े को खाता है। उसके बाद अब यही वो पहलू है, कीड़े को खाना। अब कीड़ा जो है वो भी नेचर का हिस्सा है, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पर जो है वो एक क्रिएचर दूसरी क्रिएचर को खा रही है, और इसमें एक क्रिएचर का मरना भी शामिल है। तो जाहिर बात है ये नेचर की ब्रुटैलिटी है। उसके बाद वो शबनम यानी ओस का कतरा एक पानी के तौर पर पीता है प्यास बुझाने के लिए। फिर एक और बीटल जो कि एक तरह का इंसेक्ट है, उसको रास्ता देने के लिए बड़े एहतियात से साइड पर हट जाता है। फिर जब स्पीकर जो है वो उस परिंदे को एक खाने के लिए कुछ थोड़ा सा कोई टुकड़ा ऑफर करता है, तो जो बर्ड है वो उड़ जाता है आसमान में इतनी स्मूथली जैसे कोई जो बोट है वो पानी में तैर रही हो, या फिर बटरफ्लाई जो हैं वो हवा में उड़ रही हो। तो पोइम जो है वो हाईलाइट करती है एक तो कुदरत की खूबसूरती, और दूसरा वो डेलिकेट बैलेंस, बैलेंस को भी बताती है कि बिटवीन नेचर्स ब्यूटी, कुदरत अगर खूबसूरत है तो वो ब्रुटैलिटी यानी उसमें वो जालिम भी है। ह्यूमंस एंड वाइल्ड लाइफ के दरमियान जो है ये कनेक्शन बताती है। तो ये जो चीज़ें हैं ये इस पोइम के अंदर डिस्कस की गई हैं। ब्रीफ समरी करने के बाद अब हम सबसे पहले देखते हैं फर्स्ट स्टैंजा। अब फर्स्ट स्टैंजा डियर स्टूडेंट्स हमारे पास है, अ बर्ड केम डाउन द वॉक ही डिड नॉट नो आई सॉ ही बिट एन एंगलवॉर्म इन हाफ्स एंड एट द फेलो रॉ। तो सबसे पहले आप इसकी मीनिंग्स ज़रा देख लें। ये जो बेटा हमारे पास पहली लाइन में वॉक वर्ड है, अब अगर आप अपने सामने बुक्स भी रख लें तो उस पर जो मीनिंग्स है वो आप लिखते जाइए। वॉक जो वर्ड है हमारे पास, वॉक मैंने आपको बता दी यहाँ पर एज नाउन इस्तेमाल हो रहा है, और यहाँ पर इसका क्या मतलब है? गार्डन पाथ, साइड वॉक भी हो सकता है, पेवमेंट, लेकिन जो यहाँ पर ज़्यादा क्लोज है वो है गार्डन पाथ, ठीक है, यानी वो रास्ता जिस पर हम चलते हैं। बिट एन एंगल वॉर्म, बिट बेटा जो वर्ड हमारे पास बिट, ये जो वर्ड है बिट, ये कहाँ से निकला है? बिट वर्ड डियर स्टूडेंट्स निकला है बाइट से, और बेटा बाइट का मतलब क्या होता है? काटना। इसकी फॉर्म्स क्या होती हैं? बिट सेकंड फॉर्म, और थर्ड फॉर्म क्या होती है? बिट, लेकिन थर्ड फॉर्म बिटन भी हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो यहाँ पर सेकंड फॉर्म इस्तेमाल की गई है बिट, काटने की। एंगल वॉर्म हम किसको कहते हैं? एंगल वॉर्म कहते हैं वो अर्थ वॉर्म को। आपने अक्सर देखा होगा बहुत ज़्यादा बारिशें होना तो वो स्नेल की तरह के जो कीड़े होते हैं वो बाहर निकल आते हैं, तो बहुत आहिस्ता आहिस्ता रिंग रिंग कर चलते हैं, उनको हम एंगल वॉर्म या अर्थ वॉर्म कहते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने यूफेमिज्म इस्तेमाल की। यूफेमिज्म हम किसको कहते हैं? यूफेमिज्म डियर स्टूडेंट्स हम कहते हैं जब भी हम किसी पोलाइट वर्ड की जगह,
ठीक है, यहाँ पर मैं आपको इसको सेपरेटली बता देता हूँ कि अगर हमारे पास देखें, हमारे पास एक वर्ड है डाई, मर जाना। अब अगर मैं कहूँ वो मर गया, ठीक है, तो ये बड़ा हार्श वर्ड है, बहुत रूड वर्ड है। तो इसकी जगह फिर मैं क्या कर सकता हूँ, वो वफात पा गया, वो इंतकाल कर गया, ठीक है। तो ये हमारे पास, अब इनका मतलब ही सेम है, लेकिन डिफरेंस क्या है, ये वर्ड कम रूड लग रहा है, बदतमीजी वाला नहीं लग रहा। मर जाने वाला जो है ना, मर गया, ये बदतमीजी वाला लग रहा है। इसी तरह मैं कहता हूँ ही वॉज फायर्ड फ्रॉम द जॉब। अब फायर्ड जो वर्ड है वो बहुत सीरियस लग रहा है, बहुत ज्यादा रूड लग रहा है। तो मैं इसको ऐसे कह सकता हूँ, ही वॉज लेट गो फ्रॉम द जॉब, उसे जॉब से जाने दिया गया। तो ये बहुत ज्यादा सीरियस है, सिवियर है, हार्श है, बदतमीजी वाला लग रहा है, ये नहीं लग रहा। तो एक ऐसे वर्ड की जगह जो बड़ा बदतमीजी वाला लगे, जो हार्श हो, जो सिवियर हो, उस वर्ड की जगह ऐसा वर्ड इस्तेमाल करना जो कम हार्श हो, जो अदब अदाब के दायरे में आता हो। तो इस चीज को बेटा हम नाम देते हैं यूफेमिज्म का। तो आई होप आपको यूफेमिज्म क्या होता है क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब हम दोबारा बढ़ते हैं पॉइंट की तरफ। तो इसमें अब उसने असल में किल्ड एन अर्थवर्म कहना था पोइटस ने। तो उसने, जाहिर बात है, खाया ऐसे करें, जब अगर उसने खाया है कीड़े को तो जाहिर बात है वो पहले उसको मारा है, वो मर गया। तो उसने किल्ड वर्ड की जगह जो है वो बिट का वर्ड इस्तेमाल कर दिया। अब आपको पता है टू किल इज मोर सीरियस देन टू बाइट। जो किल है, टू किल, वो ज्यादा सीरियस है, ज्यादा रूड वर्ड है टू बाइट से, काटने से। तो यहाँ पर उसने उस मीनिंग के लिए एक जरा हल्का वर्ड इस्तेमाल किया, बिटन एंगलवर्म। तो ये जो है ये किसकी एग्जाम्पल होगी, यूफेमिज्म की एग्जाम्पल होगी। हाफ जो बेटा वर्ड लिखा हुआ है वो असल में हाफ की प्लूरल है। और आपको पता है अगर किसी वर्ड के लास्ट पर एफ आ जाता है तो हम उसको हटाकर वी में चेंज करते हैं और साथ हम लगा देते हैं ईएस, ताकि वो प्लूरल बन जाए। तो हाफ जो वर्ड है वो हाफ की प्लूरल है। और फेलो हम किसको कहते हैं, कॉमरेड को, दोस्त को, साथी को, फ्रेंड को, पैल को, दोस्त को। और रो हम किसको कहते हैं, रो कहते हैं अनकुक, बगैर पकाए, अंडरडन, हाफ हीटेड या रेयर, ये इसके मीनिंग्स हो जाएंगे। पहले स्टेंजा पे मूव करते हैं। तो मैंने स्टेंजा के मुताबिक मैंने कुछ इमेजेस भी ऐड कर दी ताकि आपको उसको समझने में आसानी हो जाए। सो ये एक इमेज है, आप देखें ज़रा, ये हमारे पास जो है ये ट्रैक है, दिस इज़ अ ट्रैक। और ये एक हमारे पास एक बर्ड है, और ये हमारे पास जो है ये एक एंगल वॉर्म है, ठीक है। तो इसने इसको एक, ये जो बर्ड है, इट केम डाउन द वॉक, यानी उस रास्ते पर आया, वहाँ पर एक कीड़ा इसको मिला और उसने इसको खा लिया, यानी मार दिया, ठीक है। तो ये एक इमेज है। अब हम इसकी ज़रा कुछ एक्सप्लेनेशन पढ़ लेते हैं आपकी आसानी के लिए। मैंने यहाँ पर इजी वर्डिंग ऐड कर दी हुई है। द स्पीकर सेज दैट आई वॉज वॉकिंग ऑन अ ट्रैक। स्पीकर ये कहते हैं कि मैं ट्रैक पर चल रहा था, व्हेन ऑल एट वंस, जब अचानक से बर्ड, एक परिंदा। अब आगे वो बता रहा है ही हैज नॉट नेम्ड इट थ्रू आउट द पोएम, उसने इस परिंदे को कोई खास नाम नहीं दिया पूरी पोएम में। अब वो क्या होता है, जो परिंदा था, वो परिंदा यहाँ से आगे कंटिन्यू डिसेंडेड, यानी नीचे उतरा ऑन द वॉक, उस रास्ते पर। ही वॉज नॉट अवेयर ऑफ माई ऑब्जर्विंग हिम बाय। बेटा यहाँ पर बाय का मतलब है नियर, करीब। वो इस चीज से अवेयर नहीं था परिंदा कि मैं, यानी जो स्पीकर है, मैं भी उसके पास ही खड़ा हूँ और उसको ऑब्जर्व कर रहा हूँ। एन एंगल वॉर्म। अच्छा, एक और चीज मैं आपको बता दूं, ये एक बड़ा अच्छा इंप्रेशन होता है पेपर चेकर के ऊपर अगर आप कुछ पोइम के या स्टेंजा के कुछ एग्जैक्ट वर्ड जो है ना वो इस्तेमाल करते हैं और वो इन्वर्टेड कमाज में इस्तेमाल करें। इससे ये उसको आइडिया हो जाता है कि आपको अंडरस्टैंडिंग है पोइम की, इस वर्ड, इस लाइन में इस वर्ड का क्या मतलब है, ठीक है। और आप ये जो इस तरह के अगर आप वर्ड्स लिखते हैं इन्वर्टेड कमाज के अंदर एग्जैक्ट वर्ड्स, तो ये एज रेफरेंस भी काउंट हो जाते हैं, ठीक है। तो एन एंगल वर्म वो स्नेलिंग ऑन द पाथ, स्नेल का मतलब बहुत आहिस्ता आहिस्ता चलना, रिंग रिंग कर, ठीक है। तो जब उसने उसको बिट, काटा इन हाफ्स, दो टुकड़ों में, एट इट रॉ, और उससे कच्चा खा गया। अब जो एक तो खाना है, ये भी ब्रुटैलिटी को शो कर है, और दूसरा आपने देखा होगा जब हम कोई गोश्त वगैरह खाते हैं तो जाहिर बात है पहले उसको पकाते हैं, ठीक है। आप कच्चा नहीं खा जाते, क्योंकि कच्चा जो है वो जानवर खाते हैं। तो ये कच्चा खाना गोश्त को, ठीक है, तो ये ना एक सफाकियत को जाहिर कर रहा है। तो ये यहाँ पर उसने ब्रुटैलिटी को शो करने के लिए खास वर्ड भी इस्तेमाल किया, रो, अनकुक। अब आगे बताया हुआ था स्टेंजा विविडली। बेटा विविडली का मतलब होता है वाज़े तौर पर, और डेक्सट्रियसली का मतलब होता है महारत के साथ। एक पिक्चर प्रेजेंट करता है नेचर की ब्रुटैलिटी की। तो जो पहला स्टेंजा है, इट्स ऑल अबाउट नेचर्स ब्रुटैलिटी, ये हमारे पास बेटा यहाँ पर इंपॉर्टेंट वर्ड होगा, नेचर्स ब्रुटैलिटी, नेचर्स ब्रुटैलिटी। और इसके लिए पोइट ने कौन से वर्ड यूज किए हैं, बिट, इन हाफ्स, एट द फैलो एंड रॉ। और यहाँ पर पोइट ने यूफेमिज्म भी यूज की है, बिट एंड एंगल वॉर्म इन हाफ्स, इस वर्ड के लिए
killing the earthworm, और आपको पता है to kill is more brutal than to bite. So this was the explanation of the first stanza. अब हम सेकंड स्टैंजा पर मूव करते हैं. एंड देन ही ड्रैंक अ ड्यू फ्रॉम अ कन्वीनियंट ग्रास. ये देखें बेटा आप, हमारे पास ये देखिएगा ज़रा, ड्यू का उसने देखें डी कैपिटल कर दी है, ग्रास का जी कैपिटल कर दी है, और बीटल का बी कैपिटल कर दी है. सो दिस इज कॉल्ड अनकन्वेंशनल कैपिटलाइजेशन. ठीक है. तो एंड देन ही ड्रैंक अ ड्यू फ्रॉम अ कन्वीनियंट ग्रास एंड देन हॉप साइड वाइज टू द वॉल टू लेट अ बीटल पास. तो सबसे पहले हम इसकी ग्लोसरी में जो मीनिंग्स है वो हम देख लेते हैं. तो बेटा इसकी ग्लोसरी में जो मीनिंग्स हैं वो हैं, सबसे पहले ड्यू. ड्यू का मतलब क्या होता है? ड्रॉप ऑफ वाटर प्रोड्यूस बाय प्लांट्स इन ट्रांसपायरेशन. आपको बताइए ट्रांसपायरेशन प्रोसेस की वजह से होती है ड्यू, जो ओस या शबनम के जो कतरे आ जाते हैं. कन्वीनियंट ग्रास, बेटा आपने कन्वीनियंट का मतलब आसान पढ़ा होगा, लेकिन कन्वीनियंट का एक और मतलब होता है वो चीज़ जो कि आपकी पहुंच में हो, रसाई में हो, आपके आसपास हो. तो कन्वीनियंट ग्रास से मुराद ये है कि वो कोई घास की कोई तिनके वगैरह या घास के लीव्स वगैरह जो उसके करीब करीब थे. होप साइड वाइज. अब होप का बेटा मतलब तो हो जाएगा जंप करना, उछलना. ठीक है. लेकिन साइड वाइज का मतलब क्या होता है? एक तो होता है कि अगर एक फर्ज करें कि जो परिंदा है, परिंदा, तो परिंदे का अगर जो रुख है वो सामने की तरफ है, इस तरफ है, तो अगर वो उछल तो वह आगे को मूव करता है या बैकवर्ड मूव करता है. तो ये साइड वाइज नहीं है. ठीक है. साइड वाइज का मतलब ये होता है कि अगर उसका रुख इस तरफ है तो वो उछलता हुआ या तो लेफ्ट की तरफ मूव करे या राइट की तरफ मूव करे. इसको हम कहते हैं हॉप साइड वाइज. ठीक है. जंप करते हुए अपने दाएं तरफ या लेफ्ट जानी मूव करना जो है, इसको हम साइड वाइज का नाम देते हैं. तो जंप करता हुआ ये दीवार की तरफ चला गया. लेट का मतलब होता है अलाउ करना, परमिट करना, इजाजत देना, और बीटल आपको पता है कि इंसेक्ट को हम कहते हैं. अब हम इसके एक्सप्लेनेशन को देखते हैं. सबसे पहले मैं आपको इस स्टैंजा की जो इमेज है वो मैं आपको दिखा दूं. सो दिस इज द इमेज ऑफ द सेकेंड ऑफ दिस स्टैंजा. आप जरा देख लें, ये बर्ड है हमारे पास, तो इसने ये ड्रैंक अ ड्यू फ्रॉम द लीफ ऑफ ग्रास, और ये एक बीटल है. तो ये साइड पर हो गया ताकि जो बीटल है वो यहाँ से गुजर सके, उसको रास्ता दे सके. अब हम इसकी एक्सप्लेनेशन को जरा देखें तो यहाँ पर स्पीकर सेज दैट हैविंग इटन द बर्ड, बर्ड को कच्चा खाने के बाद, द बर्ड देन ड्रैंक अ ड्रॉप ऑफ ड्यू फ्रॉम अ हैंडी लीफ ऑफ ग्रास. आफ्टर दैट ही हॉप साइडवेज टू द वॉल सो दैट ही कुड लेट अ बीटल पास. उसके बाद वो जरा एक तरफ हट गया ताकि वो एक बीटल को गुजरने का रास्ता दे सके. दिस सीन इज अ स्टार्क कंट्रास्ट. बेटा स्टार्क कंट्रास्ट कहते हैं यानी वाजे ये डिफरेंस है, फर्क है पहले स्टेंजा में, प्रीवियस सीन ऑफ ब्रूटैलिटी. प्रीवियस स्टेंजा के अंदर आपको पता है ब्रूटैलिटी का मंजर दिखाया गया, लेकिन यहाँ पर देखें जो बर्ड है वो बड़ा सेंसिबली रिएक्ट कर रहा है, कंसिडरेट हो रहा है, यानी दूसरों का ख्याल रखने वाला यहाँ पर शो किया गया है. ठीक है. ब्यूटी एलिगेंस को शो कर रहा है. ठीक है. डिग्निटी उसके अंदर है, और वो एक दूसरों के लिए काइंड बिहेवियर जो है वो शो कर रहा है. ठीक है. तो यहाँ पर बताया गया कि इफ नेचर इज ब्रूटल, इट्स डेलिकेट एज वेल, ब्यूटीफुल एज वेल, एंड सोफिस्टिकेटेड एज वेल. तो यहाँ पर नेचर की डेलिकेसी, नाजुकी, ब्यूटी, खूबसूरती, और सोफिस्टिकेशन जो है वो बताएगी कि इसको अदब अदाब भी होते हैं. अब हम बात करते हैं थर्ड स्टेंजा की. ही ग्लांस विद रैपिड आईज दैट हरीड ऑल अब्रोड, दे लुक लाइक फ्राइटेंड बीड्स, आई थॉट ही स्ट्रेट हिज वेलवेट हेड. अच्छा, एक और चीज़ मैं आपको बता दूं. आपको मैंने स्टार्ट में बताया कि यहाँ पर दो डिवाइसेस और इस्तेमाल की, एक तो सिज़ोरा और दूसरा इंजैम्पमेंट. अब इंजैम्पमेंट क्या होती है? इंजैम्पमेंट हम कहते हैं जब एक आइडिया एक जुमले में ख़त्म नहीं होता बल्कि शिफ्ट कर जाता है नेक्स्ट लाइन पर. यहाँ पे अगर आप देखें, ही ग्लांस विद रैपिड आइज, वो उसने तेज आंखों के साथ इधर उधर देखा. अब यहाँ पर जुमला ख़त्म नहीं हो रहा बल्कि आइडिया आगे कंटिन्यू है. दैट, वो आंखें जो हरीड ऑल अब्रोड, इधर उधर घूम रही थी. ठीक है. तो यहाँ पर देखें कि आइडिया ख़त्म नहीं हुआ, नेक्स्ट लाइन में शिफ्ट कर गया. तो ये जो होगी एग्जाम्पल होगी इंजैम्पमेंट की. स्टार्ट में ही लिखना था इंजैम्पमेंट. ठीक है. और सिज़ोरा हम किसको कहते हैं? लाइंस के दरमियान में पंक्चुएशन मार्क्स के जरिए जरा पॉज ले आना, वक्फा ले आना, इसको हम कहते हैं सिज़ोरा. अब अगर मैं इस लाइन को ऐसे पढ़ूं, दे लुक लाइक फ्राइटेंड बीड्स, आई थॉट, गलत है ये. यहाँ पर पॉज आएगा, कॉमा का पर्पज यही है, दे लुक लाइक फ्राइटेंड बीड्स, आई थॉट. ठीक है. तो ये लाइंस के अंदर पंक्चुएशन मार्क्स के जरिए गैप दे देना, पॉज दे देना, इस चीज को हम नाम देते हैं, इस डिवाइस को, सिज़ोरा.
तो ये हमारे पास हो जाएगी सिज़ोरा। ओके, अब हम इसके जो ग्लोसरी है वो हम देख लेते हैं। इसकी ग्लोसरी में ज़रा देखिएगा, ये ग्लांस्ड है। ग्लांस का बेटा मतलब होता है ग्लेम्स्ड, लुक्ड, रैपिड, यानी जो बहुत तेजी से मूव कर रही हूँ। हरीड, हैसेंड, जल्दी करना। फ्राइटेंड, बीड्स, फ्राइटेंड का मतलब स्केर्ड या टेरिफाइड, और बीड्स हम कहते हैं मोतियों को। तो ये सिमिली उसने इस्तेमाल की है, लाइक फ्राइटेंड बीड्स। स्ट्रेट का मतलब होता है हिलाना, ठीक है। शिफ्टेड, मेक अ स्लाइट मूवमेंट, मूव करना। वेलवेट, रिजेंबलिंग वेलवेट, वेलवेट आपको पता है मखमल को हम कहते हैं, किस्म का फैब्रिक होता है जो कि बहुत सॉफ्ट होता है। ओके, उसके बाद हमारे पास है, हम अब इसकी एक्सप्लेनेशन को देख लेते हैं। ओके, ये थर्ड सेंसर के मुताबिक पिक्चर है। तो इसकी जो आंखें हैं, देवर लुकिंग लाइक फ्राइटेंड बीड्स, ये आप देख सकते हैं, फ्राइटेंड बीड्स, ठीक है। और इधर उधर उसने देखा, उसकी जो आंखें थी वो इधर उधर घूम रही थी। द बर्ड बिकम्स अलर्ट एंड लुक्स अराउंड क्विकली, जो परिंदा है वो अलर्ट हो जाता है और इधर उधर देखता है। मे बी सेंसिंग डेंजर, शायद वो डेंजर सेंस कर रहा है, उसको लग रहा है कि कोई डेंजर भी हो सकता है, ठीक है। इट्स आईज मूव फास्ट लाइक बीड्स रोलिंग नर्वसली, इसकी जो आंखें वो तेजी से मूव करती हैं, बिल्कुल ऐसे जैसे कोई मोती जो हैं वो डरे हुए हों और इधर उधर रोल कर रहे हो परेशानी से। एंड इट्स हेड लुक्स सॉफ्ट लाइक वेलवेट, दिस शोज द बर्ड सेंसिटिविटी एंड रेडीनेस टू फ्लाई। ये चीज शो करती है कि बर्ड इज सेंसिटिव, वो सारी चीजें महसूस कर सकता है, देख सकता है, जज कर सकता है, और वो उड़ने के लिए तैयार है। और पोएट ने उसकी आंखों को डिस्क्राइब करने के लिए यहाँ पर सिमिली इस्तेमाल की है, फ्राइट एंड पर्ल्स, ठीक है। फोर्थ स्टेंस हम देखते हैं, लाइक वन इन डेंजर कॉशियस आई ऑफर्ड हिम अ क्रम्ब, क्रम्ब हम कहते हैं कुछ खाने का टुकड़ा। एंड ही अनरोल्ड हिज फेदर्स, अनरोल्ड का मतलब होता है ओपन आउट, खोलना। एंड रोड हिम सॉफ्टर होम। तो सबसे पहले इसकी हम ग्लोसरी देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास है सबसे पहले कॉशियस, कॉशियस का बेटा मतलब होता है मोहतात, केयरफुल, डिलीजेंट, वॉचफुल, विजिलेंट या अलर्ट। गेव, ऑफर्ड का हो जाएगा गेव या प्रेजेंटेड। क्रम, पीस ऑफ फूड को हम कहते हैं अनरोल्ड, ओपनड आउट या अनकॉइल्ड। रोड का मतलब होता है प्रोपेल्ड, मूव, जैसे वो कश्ती नहीं चलाते रो, उसको हम कहते हैं रो करना, ठीक है। अब हम इसके एक्सप्लेनेशन को देख लेते हैं। अब सबसे पहले अब इसकी पिक्चर देख लें। तो ये पिक्चर मैंने इस तरीके से ऐड की हुई है कि दिस इज द हैंड ऑफ द स्पीकर, जो कि उसके पास खड़ा हुआ था। तो उसने ये उसको क्रम्ब प्रेजेंट किया, लेकिन परिंदा जो था उसने इस क्रम्ब को एक्सेप्ट करने की बजाय ही ओपन आउट हिज विंग्स, फेदर्स, उसने अपने परों को खोला और उड़कर चला गया, फ्लाई करके चला गया। The speaker gently offers the bird a crumb, bread, acting carefully as not to scare it. इस तरीके से कि डरे ना परिंदा। The bird instead of accepting flies away. इसको खाने की बजाय वो उड़ जाता है। Spreading its wings gently as if rowing through the air like on water. बिल्कुल ऐसे जैसे ये पानी में जो है वो बोट जो है वो रो कर रहा है, चला रहा है। अब बेटा एक और चीज जरा देखिएगा, फिफ्थ स्टेंजा जो है, जो कि हमारे पास लास्ट स्टेंजा है, इसमें अगर आप देखें तो जो लाइन है वो प्रीवियस लाइन के साथ कनेक्टेड है। यहाँ पे जरा देखें, एंड रोड हिम, अब इसको ऐसे पढ़ें, एंड रोड हिम होम, लास्ट पे आप इसको पढ़ें सॉफ्टवेयर को, सॉफ्टवेयर। अब आपको पता है कंपैरेटिव डिग्री है, अब उसको इसको आप कनेक्ट करें उसके साथ, एंड रोड हिम होम सॉफ्टवेयर देन ओर्स डिवाइड द ओशन। तो ये प्रीवियस लाइन के साथ कनेक्टेड है। अब यहाँ पर वो कंपेयर कर रहे हैं कि जब वो उड़कर गया तो उसकी जो फ्लाइट थी, उसका जो उड़ना था वो इतना स्मूथ था, बिल्कुल ऐसे जैसे जो ओर्स होते हैं, ओर्स हम किसको कहते हैं, वो जो चप्पू होते हैं, जो जिससे हम कश्ती में बैठकर जो है वो कश्ती को चलाते हैं, जो दोनों पानी में हम उसको डिप करके कश्ती को हम आगे प्रोपेल करते हैं, ठीक है। तो उनको हम ओर्स कहते हैं, उर्दू में उनको चप्पू कहते हैं, ठीक है। तो वो जितनी स्मूथली ओशन को डिवाइड कर देते हैं ना, उससे भी सॉफ्टली, उस सॉफ्ट जो उसकी थी, उसकी जो स्मूथ थी, उसकी फ्लाइट थी, उसके उड़ने का अंदाज था। और ओशन, अब ये जो बेटा लाइन है ना, ये वाली टू सिल्वर फॉर अ सीम, ये बेटा इस्तेमाल हो रही है ओशन के लिए। ओशन जो कि इतना सिल्वर था कि उसमें कोई सीम, सीम बेटा हम कहते हैं जैसे ये ड्रेस है ना हमारे पास, तो उसमें कोई जोड़ आ जाएगा, ये जो लाइन होगी ये सीम होगी। सीम का मतलब इनपरफेक्शन या कोई फ्लॉ, कोई खामी, कोई खराबी भी हो सकता है, ठीक है। तो जो ओशन था वो इतना सिल्वर था कि उसमें कोई जो जोड़ था, वो सीम था, वो नजर नहीं आता। तो यहाँ पर सीम से क्या मुराद है, यानी दूर तक देखें तो पता नहीं चलता था कि कहाँ पर जो ओशन और जो एयर है वो अलग अलग हो रही है, ठीक है।
उसके बाद, या फिर अब उनको दोबारा से कंपेयर कर रहा है उसकी फ्लाइट को, या फिर वो बटरफ्लाइज की तरह थी जो दोपहर में सनलाइट में बैंक यानी साहिलों वगैरह पर उड़ती हैं, लीप फ्लैशलेस एज दे स्विम, और जब वो उड़ती हैं तो फ्लैशलेस, ठीक है, यानी कोई जो है वो पानी के छींटे तो नहीं गिरते, ठीक है, यानी मुराद ये है कि वो बहुत सॉफ्टली जो है, बड़े स्मूथली, बड़े एलिगेंटली जो है ना, जो बटरफ्लाइज हैं वो मूव करती हैं, हवा में से ग्लाइड करती हैं। तो इसी तरह जो परिंदे की फ्लाइट थी वो बिल्कुल इसी तरह थी, बहुत स्मूथ, बहुत एलिगेंट, बहुत डिग्निफाइड और बहुत ब्यूटीफुल, ग्रेसफुल। एक पिक्चर जो है वो इससे रेलेवेंट कुछ इस तरीके की मैंने यहाँ पर ऐड कर दी ताकि आपको कुछ विजुअली क्लियर हो जाए। ओके, इसकी एक्सप्लेनेशन में देखिएगा, the bird's flight is so smooth and silent that it's quieter than oars cutting through the ocean. It's even gentler than butterflies flying in the sunlight, looking like they are swimming without making a splash. Splash हम वैसे किसको कहते हैं? When you throw something into the water, for example, आप कोई पत्थर फेंकते पानी में तो जो आवाज़ आती है और साथ छींटे वगैरह गिरते हैं इधर-उधर, उसको हम splash कहते हैं। This creates a soft and beautiful image of the bird floating silently away. So this was the poem. अब हम बेटा सबसे पहले ना इसके themes पढ़ लेते हैं, क्योंकि अब हमने poem को मुकम्मल तौर पर डिस्कस कर लिया हुआ है। तो दीज आर द थीम्स, और ये बुक्स ही मैंने ऐड की हैं। नेचर्स बैलेंस, सबसे पहला, द पोएम कंट्रास्ट द ब्यूटी एंड ब्रूटैलिटी ऑफ नेचर। ये जो पोएम है ये नेचर की खूबसूरती और उसकी ब्रूटैलिटी के दरमियान डिफरेंस करती है, और ये बताती है कि हाउ दीज एलिमेंट्स को एग्जिस्ट हारमोनियसली, कि दोनों एलिमेंट्स जो हैं ब्रूटैलिटी और ब्यूटी कैसे एक साथ एग्जिस्ट कर रहे हैं। जैसे बर्ड्स के जो एक्शन हैं जिनमें क्या शामिल है, ईटिंग अ वर्म एंड देन ग्रेसफुली लेटिंग अ बीटल पास, ये डेलिकेट बैलेंस को शो करते हैं कि अगर नेचर जो है वो खूबसूरत है तो वो ब्रूटल भी है। सेकंड हमारे पास बेटा थीम है ह्यूमन इंटरेक्शन विद नेचर। द पोएम एक्सप्लोर्स द डिस्टेंस बिटवीन ह्यूमंस एंड द नेचुरल वर्ल्ड। The speaker observes the bird and offers a crumb, but the bird's decision to fly away, लेकिन बर्ड का जो डिसीजन था कि वो क्रम को एक्सेप्ट ना करे, उड़ जाए, अंडरस्कोर्स यानी हाईलाइट्स नेचर्स इंडिपेंडेंस। ये हाईलाइट करता है कि जो नेचर है वो इंडिपेंडेंट है, और बाउंड्री शो करता है बिटवीन ह्यूमन इंटरेक्शन एंड नेचुरल ऑटोनॉमी, यानी जो कुदरत है वो सेल्फ गवर्नेंट है, वो उसके ऊपर किसी और की हुकूमत नहीं चलती। फ्रीडम एंड इंडिपेंडेंस, द बर्ड जो बर्ड है हमारे पास वो फ्रीडम और सेल्फ रिलायंस यानी खुद एतमादी का हमारे पास सिंबल है। द बर्ड्स रिफ्यूजल ऑफ द क्रम एंड इट्स ग्रेसफुल फ्लाइट रिफ्लेक्ट द थीम ऑफ नेशनल इंडिपेंडेंस। बर्ड का क्रम लेने से इनकार कर देना और इसकी जो ब्यूटीफुल जो फ्लाइट है, उड़ना है, वो कुदरती जो आज़ादी है उसको जाहिर करता है, और इस डिज़ायर को शो करता है कि जो नेचर है वो चाहती है कि जो वो अनटेम रहे इंसानी असर से, यानी इंसान उसके ऊपर कंट्रोल ना करे। और लास्ट हमारे पास इसका थीम है इनोसेंस एंड डेंजर। जो पोएम है सटली, बेटा सटली का मतलब होता है क्लेवरली और इनडायरेक्टली, कंट्रास्ट इनोसेंस विद पोटेंशियल फॉर डेंजर, यानी वो बताती है, ये जो पोएम है ये थीम भी प्रेजेंट करती है कि इफ समथिंग इज इनोसेंट तो वहां पर कोई डेंजर का एलिमेंट भी लाजमी होगा। अब देखिए बर्ड जो है वो बहुत ज्यादा इनोसेंट है, तो लेकिन वहां पर देखें वही बर्ड जो कि हमारे लिए इनोसेंट है वो उस वर्म के लिए जो है वही डेंजर था, ठीक है। अब ये चेन आगे चलती रहती है ना। अब बर्ड जो है अगर वो उसके लिए डेंजर है, ठीक है, या हमारे लिए इनोसेंट है, तो बर्ड के लिए डेंजर कोई और हो सकता है जिसकी वजह से वो कॉशियस मोहतात होकर जो है वो उड़ जाता है क्रम को एक्सेप्ट करने के बजाय। तो द बर्ड्स कॉशियस बिहेवियर स्पेशली इन द लाइन लाइक वन इन नेचर कॉशियस सजेस्ट एन अंडरलाइंग का बेटा मतलब होता है छुपा हुआ, अंडरलाइंग अवेयरनेस को शो करती है उन खतरात की ऑफ द थ्रेट्स जो कि प्रेजेंट होते हैं इवन इन पीसफुल मोमेंट्स में भी। बेटा लास्ट पर तो ये हमने अपनी पॉइंट को कंप्लीट कर लिया। आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। मैंने फाइल इसलिए बनाई है विजुअली आपको चीज़ें अच्छे से याद हो जाएं और आप इसको बेहतर तौर पर एक्सप्लेन कर सकें। तो लास्ट पर बेटा यहाँ पर ये MCQs मैंने ऐड कर दी, उनको सॉल्व भी मैंने कर दिया हुआ है। ये आपकी बुक वाले MCQs हैं, सारे MCQs जो हैं मैंने यहाँ पर अच्छे से हाईलाइट करके मैंने सॉल्व कर दिए हैं। तो ये अगर आप इस PDF फाइल को चाहते हैं तो आप मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट करके या YouTube पे आप इस वीडियो के नीचे कमेंट में आप मुझे कमेंट आप ऐड कर दें शेयर दिस फाइल इन PDF फॉर्म। वहाँ पे आप अपना जो डिटेल्स हैं वो आप ऐड कर दें तो मैं आपको जो है वो ये जो फाइल है मैं आपको शेयर कर दूँगा। सो दैट्स इट। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप कमेंट में मुझे लाजमी बताइए, और आगे आप किन टॉपिक्स पर जो पहले हैं वो वीडियो या किन चैप्टर्स पर पहले वीडियो चाह रहे हैं तो उसके बारे में मुझे लाजमी तौर पर बताएं।
सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।